हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं करने वाला हूँ नोकिया 4.2 की अनबॉक्सिंग, जो ये है। सो क्यों टाइम गवाएं, जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे चैनल को। चलिए। फ्रेंड्स, तो ये है नोकिया 4.2। तो चलिए जल्दी से इसकी अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। दिस इज़ 4.2 रिटेनर एंड्रॉयड 1 के साथ आता है नोकिया। मैंने इसे आज ही परचेज़ किया है, आपको मिल जाएगा। ये मैंने ब्लैक कलर में लिया है और एंड्रॉयड 9 पाई के साथ आता है। 5.71 की स्क्रीन, HD प्लस डिस्प्ले के साथ और 13 MP प्लस 2 MP डुअल रियर कैमरा जो मिलता है। आप तो स्पेसिफिकेशन देख रहे हो, मैं इसे फिर पढ़ देता हूँ। 3000 mAh बैटरी और डेडिकेटेड गूगल असिस्टेंस और फिंगरप्रिंट और क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 439। तो ये है कुछ पीसेस है इसका डिज़ाइन। और इस तरफ आपको तो कुछ नहीं है, इस तरफ भी खाली, इस तरफ भी कुछ नहीं, और इस तरफ नोकिया 4.2 की ब्रांडिंग। तो चलिए जल्दी से इसको ओपन करते हैं। तो यहाँ से ये ऐसे ओपन होगा। सो दिस इज़ नोकिया 4.2। तो इसे मैं पहले से साइड कर लेता हूँ। एंड द थिंग इज़, यहाँ पे सिम इजेक्टर टूल, और दिस इज़ द बुकलेट जो कोई पढ़ता नहीं है, आई थिंक सो। और इसके अंदर आपको मिल जाएगा चार्जिंग केबल, नोकिया का अडेप्टर फॉर चार्जिंग। सो ये फास्ट चार्जर नहीं है, नॉर्मल ईयर पीस। तो इसे साइड करते हैं सब चीज़ को। सो दिस इज़ द मोबाइल इटसेल्फ। ये है 4.2। तो मैं ऐसे बता दूं कि इसका प्राइस कितना पहले आपको। तो ये मुझे पड़ा 1500। मैंने यहाँ रिटेल से लिया, नोकिया के शोरूम से। यानी अब मोबाइल प्रीमियम बनाने लगा। मैं फील कर चुका हूँ वैसे भी, तो मैं आपको कुछ दिखा रहा हूँ फिर से फील करके। ये है मोबाइल, ये देख सकते हो आप। जब इसे खोल लेता हूँ, फिर इस मोबाइल का ओवरव्यू दे देता हूँ आपको। नोकिया की ब्रांडिंग है, 13+2 मेगापिक्सल कैमरा विथ फ्लैश, और ये है फिंगरप्रिंट सेंसर पे एंड्रॉयड 1 तो आपको दिख रहा होगा। और यहाँ पे ग्लास है, मिरर ग्लास फिनिश के साथ आता है। इस तरफ मिलेगा आपको पावर लॉक अनलॉक बटन, सिम इजेक्टर टूल, 2 सिम प्लस मेमोरी कार्ड नॉच के साथ। इसका मैं ब्राइटनेस हटाता हूँ, बहुत बड़ा है, 1 सेकंड। उसके साथ और नोकिया की तरफ फिर ब्रांडिंग, पावर बटन, यहाँ पे कोई भी नोटिफिकेशन आएगा, यहाँ पे ब्लिंक करेगा लाइट, और ये अप डाउन कीज़, ऊपर 3.5 mm जैक। दिस इज़ द सेकेंडरी माइक। ये है स्पीकर, 3GB रैम एंड 32GB एक्सपेंडेबल। फेस लॉक के साथ फिंगरप्रिंट भी मिला है। मैं कहूँगा मोबाइल बहुत अच्छा है, खूबसूरत। ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि मोबाइल सस्ते में है, ये इसमें 3GB रैम भी आ रहा है। इस प्राइस में आप MI रेडमी लोगे तो भाई नोकिया इज़ अ ट्रस्टेड ब्रांड, तो आई प्रेफर दिस, सो दैट्स वाई आई बाई। और इसके साथ मैं बता दूँ आपको, ऑफ़र चल रहा था कि ये भी एक फ्री चल रहा है, हेल्थ बॉक्स गोकी का। तो ये है, मुझे फ्री मिला। तो इसकी डेडिकेटेड अनबॉक्सिंग अगर आप चाहते हो तो मैं बता दूँगा। इसे साइड रखते हैं। तो इसमें आप देख लेते हैं कितना स्टोरेज है। GB स्पेस फ्री है इसमें। मोबाइल काफ़ी अच्छा है। तो इसका जल्दी से कैमरा सैम्पल शॉट्स मैं आपको आगे दे दूँगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं ऐसी कोई नए वीडियो के साथ। बाय बाय।